डाल दिया कौन बुटेगी क्या हुआ मुर्गा बनाया अभी दे रहे हैं आज मैं नहीं लगा 5 किलो एक और पनीर डाल रहा है। पनीर होगा तो भैया पन्नी और डालो छोटू 80 रुपए किलो। पन्नी और दे दे एक पनीर ज्यादा वो तो नहीं है। अरे दे नहीं है, सब लग जाएगी यार तू बेके राम एक है अभी दिए नहीं। एक दे हमका अरे वो बड़ी नहीं है चलो ऊपर चलो बड़ी नहीं दे दो पाव कर दो हां भैया क्या बोल रहा हूं इधर हुआ है चलो आधा नम की पाव आधा हां तो कर ले ये देख लो पावे देख लो नहीं 80 रुपए में वहां ही खा पाव ले आओ नहीं ना करो कितनी देगी कीमा पाव है कितना दिए जितना कह रहा पाव है आधा पाव बार बार तो बता दो तुम कहा कह रहे हो बताओ आधा नहीं की पाव भले बताओ तुम हम पाव भलिए हां चिकन मगर तुम और रखा है पलट दे यार लाओ ये बाहर की ये तो रखी नहीं है। इधर देखो पीछे ये भी जाना दे पलट दे बन गई जल्दी आवे कोशिश करो ठीक नहीं बिटिया करवा खाना बने हां नहीं है अभी ये कर दो मोटा रखे ना ज्यादा नहीं एक कलेजी डाल दियो खाना वो बड़ा है पड़ी हां बढ़ा दो लाल का दे और एक कलेजी डाल दियो तौली है यार। पैसे नहीं हुए अच्छा हाँ कोई बात नहीं बताओ तुम पूछो हाँ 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 हमका टेन हाँ मिलता हो अरे इधर दियो ब्रेक काम करेगा देखिए बहुत बड़े बड़े काटे हैं एकदम चिल्ली बच्चे काट डाले जैसे कस्टमर मांगा होगा तो मांगे नहीं हुआ हर तरीके कस्टमर हर तरीके मुर्गा है जैसा जैसे दिखा हाँ बने इनका कोयल उठा लाएगा।